अरे क्या कर रही हो? ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, ओ फ्रीज है। वो फ्रीज पे गया। फ्रीज पे गया। वो भी सामान जो है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, जयसिंहपुरा खोर के अंदर बंदर टूट चुका है। जयसिंहपुरा खोर के अंदर जोगियों की ढाणी के अंदर एनीकट टूट गया है और यहाँ पर बाढ़ के हालात हो रहे हैं। यहाँ पर एक कार, मोटरसाइकिलें और ई रिक्शा बह गए हैं। सोचा पानी में फटक देगा। ये है तो तगड़ा। चौड़ा रास्ता, नदी बह रही है।